हाय एवरीवन, क्योंकि होली एक रंगों का त्योहार है तो दुनिया में जो सबसे जीवंत रंग है वो प्रेम का रंग है। तो मैं आप सभी के सामने सिर्फ दो लाइनें अपने एक फेवरेट सॉन्ग की सुना रहा हूँ जो भाग मिल्खा भाग से लिया गया है। उसके बाद कुछ बात करते हैं कि साहित्य में होली किस तरीके से अलग अलग कवियों ने उसको स्थान दिया है। तो चलते हैं, पहले दो लाइनें सुनते हैं, ठीक है। ओ रंग रे रंग दरिया में, ओ रंग रे तेरे रंग दरिया में, ओ रंग रे डूबना है बस तेरा बन के। हाय नहीं रहना दूजा बन के, एक ही सा अलग नहीं ले, अलग नहीं लेनी, खींच लेना प्राण इस तन के। हाय नहीं रहना दूजा बन के। रंग दरिया में, ओ रंग रेज तेरे रंग दरिया में, डूबना है बस तेरा मन के। हाय नहीं रहना दूजा बन के, हो अपने ही रंग में मुझको रंग ले, धीमे धीमे रंग में मुझको रंग ले, सौंधे सौंधे रंग में मुझको रंग ले, रंग देना रंग देना रंग देना, अपने ही तन में मुझको रंग ले, धीमे धीमे रंग में मुझको रंग ले, रंग देना रंग देना रंग देना। तो जैसी भी जो लाइनें थी मैंने गुनगुनाई क्योंकि मुझे मन कर रहा था। तो अब मैं आपको ले चलता हूँ कि जब हमारे पास जितना भी साहित्य है, अगर हम मीराबाई से लेके प्रेम रंग और इसमें देखें, या फिर रंगों की अगर बात करें, तो बहुत सारा साहित्य रंगों पे है। अब मैं मीराबाई से शुरू करके उर्दू अदब की शेर व शायरी या गज़लों पे, और भी तमाम जो हिंदी के खड़ी बोली के कवि हैं या फिर किसी और भाषा से जुड़े हुए हैं, उनके कुछ कुछ आपके सामने लाइन्स या पंक्तियाँ रखूँगा, और आप देखिएगा कि कितना चेंज स्टाइल में है और किस तरीके से हर एक ने अपने आप को रंगों में अलग अलग तरीके से बड़ी सहजता के साथ जो है वर्णित किया है अपने इस साहित्य के रंगों में। तो देखते हैं, सबसे पहले मीराबाई की एक लाइन। मीराबाई कहती हैं, कृष्ण भक्ति में डूबी मीरा की होली, फागुन के दिन चार होली खेल मना रे, सील संतोख की केसर धोली प्रेम प्रीत पिचकार रे, उड़त गुलाल लाल भयो अंबर बरसत रंग अपार रे, घटके सब पट खो
खोल दिए हैं, लोक लाज सब डार रे, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, चरण कवल बलिहार रे। तो मीरा बाई का ये इस तरीके से रंगों के साथ और होली और फागुन के बारे में बात करती हैं मीरा बाई। वहीं अगर सूफी संतों की बात करें तो अमीर खुसरो साहब की एक नज़्म आपके सामने है रंगों से, उसके कुछ पंक्तियां शुरुआती पढ़ रहा हूं, आपने भी सुनी होंगी वो पंक्तियां, जितनी मुझे याद है उतनी पढ़ूंगा आपके सामने। बहुत फेमस हैं, बहुत प्रसिद्ध हैं, आपने सुनी होंगी गानों में भी। खुसरो बाजी प्रेम की मैं खेलूं पी के संग, खुसरो बाजी प्रेम की मैं खेलूं पी के संग, रैनी चढ़ी रसूल की, रैनी चढ़ी रसूल की, सो रंग मौला के हाथ। जिसके कपड़े रंग दिए, जिसके कपड़े रंग दिए, सो धन धन वा के भाग। खुसरो बाजी प्रेम की मैं खेलूं पी के संग, जीत गई, ये सबसे बढ़िया लाइन लगती है, जीत गई तो पिया मोरे, जीत गई तो पिया मोरे, हारी पी के संग। जो तू मांगे रंग की रंगाई, बहुत अच्छा ये स्टेंजा है। जो तू मांगे रंग की रंगाई, मोरा जौवन गिरवी रख ले, आन पारी दरबार तिहारे, मोरी लाज शर्म सब रख ले, मोहे अपने ही रंग में रंग दे। तो ये खुसरो साहब की थी। और शायर नज़ीर अकबराबादी क्या कहते हैं, बहुत शानदार इन्होंने वर्णन किया। जब फागुन रंग झमकते हों, जब फागुन रंग झमकते हों, तब देख बहारें होली की, जब फागुन रंग झमकते हों, तब देख बहारें होली की, और दफके शोर खड़कते हों, तब देख बहारें होली की, परियों के रंग तमकते हों, तब देख बहारें होली की, खम शीशाए जाम छलकते हैं, तब देख बहारें होली की, महबूब नशे में छकते हों, तब देख बहारें होली की, हो नाच रंगीली परियों का, हो नाच रंगीली परियों का, बैठे हैं बैठे हों गुलरू रंग भरे, हो नाच रंगीली परियों का, बैठे हों गुलरू रंग भरे, कुछ भीगी ताने होली की, कुछ नाजो अदा के ढंग भरे, दिल भूले देख बहारों को, दिल भूले देख बहारों को, और कानों में आहंग भरे। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं, गले मुझको लगा लो ए दिलदार होली में, गले मुझको लगा लो ए दिलदार होली में, मुझे दिल की भी लगी भी तो ए यार होली में, मुझे दिल की लगी भी तो ए यार होली में, नहीं ये है गुलाले सुर्ख उड़ता, नहीं ये है गुलाले सुर्ख उड़ता हर जगह प्यारे, ये आशिक की है उमड़ी आहें आतिश बार होली में, गुलाबी गाल पर कुछ रंग मुझको भी जमाने दो, मनाने दो मुझे भी जाने मन त्योहार होली। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के बाद जयशंकर प्रसाद जी को कौन बोल सकता है, तो जयशंकर प्रसाद जी ने अपने हिसाब से होली को इस तरीके से वर्णित किया है। बरसते हों तारों के फूल छिपे तुम नील पट्टी में कौन, बरसते हों तारों के फूल छिपे तुम नील पट्टी में कौन, उड़ रही है सौरभ की धूल कोकिला कैसे रहती मीन, चांदनी धुली हुई है आज बिछलते हैं तितली के पंख, चांदनी धुली हुई है आज बिछलते हैं तितली के पंख, संभल कर मिलकर बजते साज मधुर उठती है तान असंख्य, तरल हीरक लहराता शांत सरल आशा सा पूरित ताल, सिताबी छिड़क रहा विधुकांत पिछा है रोज कमलिनी जाल। तो देखिए आप स्टाइल के अलावा आप शब्दों का जो चयन है उसमें भी देख रहे हैं किस तरीके से पहले एकदम साहित्य के जो शब्द हैं एकदम टिपिकल वर्ड जिन्हें कहते हैं वो यूज़ किए जा रहे हैं, और किस तरीके से उर्दू में शब्दों का अलग चयन है और अलग अलग काल के कवियों का अलग अलग तरीका है स्टाइल को, अलग अलग तरीके की स्टाइल को अंगीकार किया है। तो हरिवंश राय बच्चन जी को कौन भूल सकता है, उनकी भी कुछ लाइनें गुनगुनाता हूँ।
तुम अपने रंग में रंग लो तो होली है, तुम अपने रंग में रंग लो तो होली है। देखी मैंने बहुत दिनों तक, देखी मैंने बहुत दिनों तक दुनिया की रंगीनी, किंतु रही कोरी की कोरी मेरी चादर छीनी, किंतु रही कोरी की कोरी मेरी चादर छीनी। तन के तार छुए बहुतों ने, तन के तार छुए बहुतों ने, मन का तार न भीगा, मन का तार न भीगा। तुम अपने रंग में रंग लो तो होली है, तुम अपने रंग में रंग लो तो होली है। अंबर ने ओढ़ी है तन पर चादर नीली नीली। जितनी लाइंस मुझे रिकॉल हो रही हैं, मैं सिर्फ उतनी बोल रहा हूँ। शकील बदायूनी साहब का तो लिखा हुआ आपको पता है, मदर इंडिया में इतना फेमस गाना बना था होली का। होली आई रे कन्हाई, रंग छल के सुना दे जरा बांसुरी, बरसे गुलाल रंग मोरे अंगनवा, अपने ही रंग में रंग दे मोहे सजनवा। तो इस तरीके से शकील बदायूनी साहब जी ने ये सुप्रसिद्ध गाना आपके सामने उस समय मदर इंडिया के लिए लिखा था। तो इन सब शायरों गीतकारों की कलम से पता चलता है कि होली एक मल्टी जो है एस्पेक्ट्स लिए हुए या बहुआयामी कह सकते हैं एक त्यौहार है, और समाज में ऊंच नीच, गरीबी अमीरी और जात पात और भेदभाव को खत्म करने के लिए होली हमेशा से मशहूर रही। तो होली का त्यौहार जब शुरू से मनाता है, तो इसका आप अगर स्रोत देखेंगे तो आज का नहीं है, वैदिक काल से चला आ रहा है, और ये मेल जोल की परंपरा अब तो आधुनिक युग में काफ़ी जो है कमज़ोर पड़ गई है, और पहले जैसा जोश भी नहीं रहा। मुझे याद है अपने बचपन में हम किस तरह बहुत पहले से ही कितनी चीज़ें करते थे, और जो है उसमें कुछ ऐसी बच्चों की बचपन वाली हरकतें भी होती थी। मसलन एक नकली सांप बना के रोड पे रखना और उसे धागे से खींचना, और अचानक जब कोई गुजरे तो खींचना, और उसको उछल के चौंकते हुए देख के संपूर्णतया आह्लादित होना और खुश होना। कभी कुछ पैसे में एक बांध दिया करते थे धागा और खींचते थे लोग, जैसे ही पैसा उठाने आते थे या रुपया, तो हम तुरंत खींच लिया करते थे। और फिर होली है, कभी छिप के किसी के पिचकारी या गुब्बारे मारना, और फिर रंग के तो क्या ही कहने, और जिस तरीके से टोली घर घरों में जाया करती थी, वो टोली अब कहीं गायब सी हो गई है। पहले जब तक हर जगह घर में पूरा नहीं हो जाता था, वो टोली रुकती नहीं थी, और सुबह 7-8 बजे से शुरू होके 2-3 बजे तक ख़त्म होती थी। अब वो चीज़ें गायब होने लगी हैं। तो मेरा सिर्फ ये कहना है कि चीज़ें जिस तरीके से गायब हो रही हैं, दम तोड़ रही हैं, हम सभी को उसको संभालना है, और सबसे ज़्यादा संभालने की ज़रूरत है हमारे इस मिलन के रंग को, हमारे इस प्रेम भाव के रंग को, और कम्युनिटी के जो मेल जोल और आपसी सद्भाव है, इस भाईचारे को हमेशा हमेशा अमर रखते हुए अपनी सदियों वैदिक युग से चली आ रही परंपरा को हमेशा अमर रखने का जो जिम्मेदारी है और श्रेय है, वो हमें ही जाएगा। और अगर हम आज इसे नहीं सहेजेंगे, तो आने वाली पीढ़ी शायद होली के रंग तो भूलेगी ही भूलेगी, और साथ में भूल जाएगी एक सबसे अद्भुत और सबसे संगीतमय और सबसे मधुर रंग जिंदगी का, जो है प्रेम भाव का रंग। तो दोस्तों आइए प्रेम भाव के इस रंग से भरपूर सराबोर कर देते हुए एक दूसरे को होली की बधाइयां दें। आप सभी को होली बहुत बहुत मुबारक। थैंक यू, हैव अ नाइस डे। मिलते हैं आपको नई वीडियो के साथ। थैंक्स।